स्नैक्स दुकान रे माँ पुओ चलाई बेआईन कप सिरप बेपार आउ विशेष करके जदि आपण देखिए विशेष सूत्र खबर पाई माड़ी बसला अनुगुल एनटीपीसी पुलिस दुकान जबत है 697 बोतल कप सिरप एनडीपीएस एक्ट अनुसार उभय को गिरफ्त कर पुलिस कटक खुंटणी ए बेआईन कप सिरप अणा स्वीकार कर अभियुक्त पुलिस ए घटना अधिक तदंत जारी रखी ऑपरेशन प्रहार अधीन अनुगुल पुलिस निशा बेपारी चढ़ाऊ जारी रही सूचना अनुसार लाइसेंस न थाई बेआईन बाबरे गड़शिला गाँवर शिपोन बारिक एवं माँ बिस्कुट दुकान रे कप सिरप रखी बेपार चलता खबर पाई आज संध्यारे पुलिस चढ़ाऊ कर कप सिरप सबू जबत कर एक्सक्लूसिव चित्र कनक न्यूज आपको देखा 697 बोतल कप सिरप जबत हो एनडीपीएस एक्ट अनुसार उभय को पुलिस गिरफ्त कर कटक खुंटुणी बेआईन कप सिरप को आनी से स्वीकार करुँच कपिलेन्द्र प्रधान आम सहित फोन लाइन जोड़ी होती प्रतिनिधि कपिलेन्द्र आम देखु 697 बोतल कप सिरप आहरी अनेक बिकी थे कारबार चली कौन अधिक सूचना ये जो माँ पुओं व्यवसाय उपरे देखु एभली घटना एनटीपीसी अंचल में बारंबार देखा मिलूँ सबुठ ये औषध दुकान नथिला ये स्नैक्स बिस्कुट अर्थात एक ग्रोसरी दुकान जो स्नैक्स बिक्री होता बिस्कुट बिक्री होता से जगार ये कप सिरप को जबत कर जार कौन लाइसेंस ना कौन डॉक्यूमेंट ना एवं 697 बोतल एस्कॉप कंपानी कप सिरप को पुलिस जबत कर ये नहीं जिते आज संध्या एनटीपीसी थाना को खबर आसाला कप सिरप बेआईन भाव में बिक्री होची पुलिस जिते चढ़ाऊ कर दुकान भीतर ही एते विपुल परिमाणर कप सिरप पाइला जहाँ को निशा उद्देश्य ही व्यवहार करा बिक्री करा एनटीपीसी कणिया अंचल जो देखा एभली घटना बारंबार देखा मिलूँ लोक मैंने निशा उद्देश्य कप सिरप को व्यवहार कर ये गड़शिला गाँव में जिते पुलिस चढ़ाऊ कर दुकान उपर से जो दुकानी जी सिपुन बारिक एवं तांको माँ उभय दुकान उपस्थित कपिलेन्द्र ये लुचा छपा चली ना खुलम खुला ना किसी कोड वार्ड रे बेपार चली देखो ये बेपार से दुकान रे अनेक दिन चलता पुलिस को सूचना आज मिलता पुलिस जिते व्यवसाय उद्देश्य से बिक्री करते से समय ही चढ़ाऊ करता ये गोटे चोरारे ये व्यवसाय करा जाउची कप सिरप बिका होची निशा उद्देश्य यार चेर कटक पर्यंत लंबी जो देखिए कटक खुंटुनी जड़े जोगौवा कथा ये सिपुन बारिक जी अभियुक्त जहाँ को गिरफ्त करी पुलिस से स्वीकार कर कटक खुंटुनी एक जगार ये कप सिरप आसूला जोगान करा हुए तो ये गोटे लंबा रैकेट काम करुच्ची निशा व्यवसाय उद्देश्य ये गोटे लंबा रैकेट काम करुच्ची कटक सामिल अच्छे अधिक खोलताड़ एनटीपीसी थाना तरफ जारी वर्तमान रही ये केवल खुंटुणी सीमित ना खुंटुणी को ठीक अच्छे कपिलेन्द्र अनेक अनेक धन्यवाद आपंकर विस्तृत आलोचना कपिलेन्द्र प्रधान थे एक्सक्लूसिव चित्र सहित संपर्क में अधिक आलोचना करते आम सहित।